नमस्कार दोस्तों। फाइनली मैंने अक्टूबर अपडेट मैंने इसको कर लिया हूँ। 2019 में मुझे ये रात के 3:30 बजे मिला और मैंने इसको अभी टेस्ट करा हूँ और पूरा टेस्ट वेस्ट करने के बाद ही इसको आपको वीडियो दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों चलिए हम इसके देखते हैं कि इसमें क्या क्या फिक्स हुआ है। ऐसे बताया जा रहा था तीन चीज़ें फिक्स हुई, ऐसा मेरे इसमें भी नोटिफिकेशन आया था। तो नोटिफिकेशन आने से कुछ नहीं होता दोस्तों, पहले देख लेते हैं क्योंकि आसूस है, आसूस का कोई भरोसा नहीं है। तो इसको मैं पैटर्न लॉक कर देता हूँ। सबसे पहली रिकॉर्डिंग थी कि जो अपडेट आया था अक्टूबर का, उसमें था कि आपको लॉन्चर से कुछ इशू फिक्स किया गया है और सिक्योरिटी पैच चेंज मिलेगा आपको सिक्योरिटी गार्ड। तो देखते हैं कि सबसे पहला इशू था लॉन्चर में कि जब भी हम इसको टैप करते थे तो देखिए अभी तो फ़िलहाल आ रहा है, लेकिन कभी कभी क्या होता था, इसको हम टैप करके रखते थे तो सिर्फ टैप ही करके रखते थे, लेकिन ऐसे 1 2 3 ऑप्शन नहीं आते थे। तो अभी ये प्रॉपरली वर्क कर रहा है। और दूसरा इशू ये था कि अगर आप रोटेट में अगर फ्लिप करते हैं तो ये आपका जो यहाँ से ये नॉच वाला इधर साइड में साइड से जो आता था वो अभी फिक्स हो चुका है। मैंने भी इसको 1 2 बार ट्राई करके देखा तो मुझे तो मिला नहीं। शायद अगर आपके इसमें अगर अभी तक के अपडेट नहीं आया होगा तो एक बार वाईफाई से आप ट्राई कर लीजिएगा। अगर किसी का वाईफाई मिलता है तो उससे, क्योंकि मैंने भी ऐसे ही ट्राई किया था तो मेरे इसमें आ गया था। और दोस्तों चलिए फिंगरप्रिंट की बात करते हैं। तो दोस्तों फिंगरप्रिंट तो दोस्तों जैसा का वैसा ही है, कुछ फिक्स हुआ नहीं है अभी तक के। पता नहीं आसूस कौन सा अपडेट देता है। हमको तो डर लगता है कि कभी कभी कि क्या हो जाता है आसूस को, कि क्या अपडेट देने के बाद भी कुछ फिक्स होता है भी है या नहीं होता है ये। और वॉइस साउंड की बात करते हैं दोस्तों, तो मेरे को साउंड में इसकी बहुत ही अच्छा मेरे को रिजल्ट मिला है, क्योंकि मैं साउंड एक्सपेक्ट से ज़्यादा है मेरा। मैंने जितना एक्सपेक्ट किया था उससे बेटर ही है साउंड। तो मैं इसको प्ले करके तो आपको भी दिखा नहीं सकता, तो मैं इसको एक रिंगटोन प्ले करके दिखा देता हूँ आपको। ये देखिए साउंड में, और ये रहा मीडिया का। तो दोस्तों साउंड मेरे को बहुत अच्छा लगा, क्योंकि अलार्म मैं हमेशा इसको लगा कर रखता हूँ सुबह का, तो अलार्म बहुत अच्छा लाउड में बज रहा था और वाइब्रेशन इतना गजब हो रहा है दोस्तों कि पहले पॉकेट में रखने के बाद भी आपको मिलता नहीं था कि किसका फ़ोन आ रहा जा रहा। तो दोस्तों ये भी प्रॉब्लम आसूस की तरफ से सॉल्व की गई है। तो आई होप कि और अच्छे अच्छे अपडेट आए आसूस में। और दोस्तों फिलहाल छोटी सी वीडियो इतनी ही थी। अगर कंटेंट और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों ऐसे ही हमारे चैनल को सपोर्ट करिए। बाय, धन्यवाद। और जी हाँ दोस्तों और आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि आपके आसूस ज़ेनफोन मैक्स प्रो M2 में कॉलिंग प्रॉब्लम फिक्स नहीं हुई है अभी तक। तो दोस्तों मेरे पास इसका सॉल्यूशन मिल चुका है, बहुत जल्दी आपको वीडियो मिल जाएंगी। तो तब तक के लिए दोस्तों हमारी वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करिए और हमारी वीडियोस देखते रहिए आगे आने वाली। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगली वीडियो में।